दोस्तों देखो उन्होंने कितनी प्रैक्टिस की होगी, कितना अभ्यास किया होगा इसमें महारत हासिल करने के लिए। देखिए कितनी बार गिरते हैं, कितनी बार खड़े होते हैं, उसके बाद ये चीज़ें आती है। देखिए बैलेंस बनाना बहुत डिफिकल्ट होता है दोस्तों, वो भी इस तरह से। देखिए देखते हैं क्या होगा। बना भाई बैलेंस पूरा अच्छे से। हाँ दोस्तों देखो कितनी मेहनत का काम है।